चाय पी लो अदरक वाली चाय, करो जुकाम को बाय, पी लो अदरक वाली चाय। क्यों भाई, कितने की है? 20 रुपए की भाई साहब। अबे चाय बेच रहा है कि अमृत? नहीं चाहिए, जाओ। महंगाई देख रहे भाई साहब आप, हर चीज महंगी होती जा रही है। रेल का किराया देखिए कितना महंगा हो गया। अरे तो क्या डॉक्टर बोल ही सका कि टिकट खरीदो? हमको देखो ऐसे ही बैठ जाते हैं बगैर टिकट, कोई दिक्कत नहीं होती। अरे भैया आपको डर नहीं लगता क्या? अरे इसमें डरना क्या, आना फ्री जाना फ्री और पकड़ जाओ तो खाना फ्री। आइए समोसे गरम, खाइए समोसे गरम। चाचा समोसा खाइयो। ला भैया 2 समोसे देना। अरे कौन है जो ट्रेन का टिकट नहीं लीस? दिखा टिकट दिखा। अरे भैया दिखा रहे हो, मार कह रहे हो? जल्दी दिखा। और तुम क्या पके हुए आम की तरह लटके हुए हो? दिखा टिकट। और तुम क्या यहाँ खड़े खड़े मुंह ताक रहे हो? निकाल टिकट निकाल। अरे सर हम तो समोसा बेचने वाले हैं। समोसा बेचने वाला है तो यहाँ क्या कर रहा है? यहाँ क्या कर रहा है? चल निकल। अरे सर आपने बेफालतू में 3-4 को झोंक दिया। इसको पकड़ो, इसके पास नहीं है टिकट। क्यों? कहाँ है टिकट? अरे सर जेब में। अरे तो निकाल। अरे सर वो क्या? सर जांगिया सर टिकट हमारी जांगिया की जेब में रखा है। अबे तो क्या मैं हाथ डाल के निकालूं? अरे नहीं सर, हम बाथरूम जाके निकाल के ला रहे हैं। चलो बेटा आज तुम्हारी जांघिया में कितनी जेबें हैं हम चेक करते हैं। सर जी छोड़ दीजिए, प्लीज छोड़ दीजिए। अरे टीटी जी कौनो जेब छोड़ना नहीं। अरे लैया चना, बोलो लैया चना। अरे चाचा लैया चना खाइयो। अरे नहीं खाना यार, काहे दिमाग खराब कियो? ये भैया जरा 2 प्लेट बना के दे दो। अरे भाई साहब इधर सुनिए। हाँ भैया बताइए। भाई साहब ये जो ऊपर बैठा ना आदमी, हाँ इसको हम आधे घंटे से देख रहे हैं, बिना रुके भैंसिया की तरह जुगाली किए पड़ा है। हकाबक समोसा पूड़ी खस्ता सब ठासे पड़ा है। अरे तो खा रहा है तो खाने तो, इसमें हमें क्या दिक्कत? भैया अभी दिक्कत नहीं है, पर जब रात को अपनी चिमनी से धुआं छोड़ेगा ना तो पूरा सफर जहरीला हो जाएगा। अरे हाँ भैया सही कह रहे हो, इसका तो कुछ करना पड़ेगा। अरे बहुआ ज्यादा चमगादड़ की तरह लटको नहीं, वरना चुई जाइयो भक्क से नीचे। अरे हाँ ऐसा नहीं हो जाएगा। पराठे खा लो भैया, गोभी और मूली के पराठे। चाचा खा लो गोभी और मूली के पराठे। इधर सुनो, तुमको क्या पूरी बोगी में हम ही भूखे लग रहे हैं क्या? उतनी देर देख रहे चाचा लैया चना खा लो, चाचा समोसा खा लो, चाचा बकोसा खा लो। ये भैया जरा 2 पराठे देना। अरे भैया जी कुछ करो यार, ये तो मार डालेगा रात को। ए बउआ क्या खा रहे हो? कुछ नहीं भैया, गोभी और मूली के पराठे खा रहे। बताओ बउआ मूली के पराठे खाओ या गोभी के? अगर रात को मूली या गोभी महकी तो मार मार के तुम्हारा भरता बना दिया जाएगा, समझ लेना। अरे हाय चिकने पैसा ला। अरे मेरे गुलाब जामुन चल पैसा निकाल। अरे मेरे पास पैसा ऐसा नहीं है, चलो जाओ यहाँ से। अरे चंपा जरा चकने की तलाशी तो ले। कोई हाथ नहीं लगाएगा, क्या बदतमीजी है ये? चमेली जरा ढोलक तो बजा, इस चिकने को बताना पड़ेगा बदतमीजी कैसे होती है। अरे चाचा तो कचर दिए गए। तुमको बहुत हंसी आ रही है, रुको तुम्हारी। खाना बोलो खाना, रात का खाना। अरे चाचा डिनर में क्या लोगे चाचा? तुम रुको पहले इसको बताते हैं। ये ससुरा सुबह से बहुत परेशान है हमारे खाने के लिए। आओ बेटा तुमको डिनर कराते हैं, ये ले खा डिनर। छोड़ दो, अरे छोड़।